ये देखिए दोस्तों, मेरे पास एक 300 लीटर का वर्लपूल का फ्रिज आया है। इसका कंडेंसर लीक है और इतना महीना लीक है, क्या बताए। ढूंढते ढूंढते परेशान हो गए। इसका तो कंडेंसर चेंज होगा और गैस चार्ज होगा। काम करते करते रात हो चुका था, इसलिए वीडियो नहीं बन पाया। कुछ पिक्चर वगैरह था कंडेंसर चेंज करने का और कितना तक कूलिंग हुआ था, देख लीजिए। ये रहा करने का पिक्चर, अच्छे से कर दिया। और ये रहा कूलिंग का टेम्परेचर -23 पे आ चुका। गैस वगैरह फिलअप कर दिया। अगर आपको कुछ जानना है या फिर पूछना है, कमेंट करें। ठीक है दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।